मैं वजीरपुर इंडस्ट्रियल एरिया की झुग्गियों पर आया हूं। ड्रोन के जरिए आपको दिखाता हूं कि किस बड़े पैमाने पर यहां पर बुलडोज़र चलाया गया है। ये देखिए, ये रेल लाइन है। रेल लाइन के किनारे पर आप देखिए, दूर तक रेलवे लाइन के किनारे जितनी भी झुग्गियां हैं, ये सब जो है ध्वस्त कर दी गई हैं। अब इसी के बिल्कुल बराबर में इससे जुड़ा हुआ है रेलवे लाइन के दूसरी तरफ जेलर वाला बाग है। ये वही इलाका है जहां के लोगों को दिल्ली विधानसभा चुनाव के समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद फ्लैट की चाबी सौंपी थी, बराबर में ही स्वाभिमान अपार्टमेंट में। तो ये देखिए किस तरह से ये जेलर वाला बाग, जो कल तक एक बस्ती हुआ करती थी, आज जो है पूरी तरह से उजड़ चुकी है। मलबा ही मलबा नजर आ रहा है। कुछ आपको मकान, कुछ झुग्गियां आपको जरूर दिख जाएंगी। ये इसलिए बची हुई हैं क्योंकि कोर्ट ने इन पे स्टे दिया हुआ है।